प्यारे बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। यह जमीन खोदने और मिट्टी हटाने का काम करती है। एक्सकवेटर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है बुलडोजर। इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये भारी मिट्टी और पत्थरों को धक्का देकर हटाता है। ये है बच्चों बुलडोजर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान को ऊपर उठाने में मदद करती है। ये है बच्चों क्रेन मशीन। प्यारे बच्चों, ये है लॉडर। इसे हिंदी में लॉडर कहते हैं। ये मिट्टी और रेत को उठाकर ले जाता है। ये है बच्चों लोडर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है बैकहो लॉडर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये खोदने और सामान उठाने का काम करता है। बैकहो लोडर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। यह मिट्टी और पत्थर ढोने का काम करता है। ये है बच्चों डंप ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर। इसे हिंदी में मिक्सर मशीन कहते हैं। यह सीमेंट, रेत और पानी मिलाता है। ये है बच्चों कंक्रीट मिक्सर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में रोलर कहते हैं। ये सड़क को दबाकर समतल बनाता है। ये है बच्चों रोड रोलर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है ग्रेडर। इसे हिंदी में समतल करने वाली मशीन कहते हैं। यह जमीन को सीधा करता है। बच्चों ग्रेडर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है पेवर मशीन। इसे हिंदी में सड़क बनाने की मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाती है। ये है बच्चों पेवर मशीन। प्यारे बच्चों, ये है टॉवर क्रेन। इसे हिंदी में ऊंची क्रेन कहते हैं। यह ऊंचाई पर भारी सामान उठाती है। ये है बच्चों टावर क्रेन। प्यारे बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। इसे हिंदी में सामान उठाने की मशीन कहते हैं। ये भारी चीजों को ऊपर नीचे करता है। ये है बच्चों फोर्कलिफ्ट मशीन। प्यारे बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। इसे हिंदी में छोटी लोडर मशीन कहते हैं। ये छोटे स्थानों में काम करता है। प्यारे बच्चों, ये है ड्रिलिंग मशीन। इसे हिंदी में छेद करने की मशीन कहते हैं। यह दीवार या जमीन में छेद करती है। Alright, keep it steady, coming up on the east side. Copy that, pressure holding strong. प्यारे बच्चों, ये है पाइल ड्राइवर। इसे हिंदी में पाइल गाड़ने की मशीन कहते हैं। यह जमीन में बड़े खंभे गाड़ता है। प्यारे बच्चों, ये है ट्रेंच डिगर। इसे हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये लंबी खाई बनाता है। Cuidado con la broca. Sí, lo tengo. Sigue adelante.